शाम की चाय के साथ हम बची हुई रोटी का इतना अच्छा स्नैक्स बना सकते हैं, ये तो मुझे बनाने के बाद ही पता चला। तो चलिए बनाते हैं। तो बाउल में डालेंगे ऑनियन, कैप्सिकम, टमाटर, बॉइल्ड स्वीट कॉर्न और ढेर सारा चीज़। अब डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, ब्लैक पेपर पाउडर, ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद अब बची हुई रोटी में हम लगाएंगे पिज़्ज़ा सॉस। पिज़्ज़ा सॉस को हम अच्छे से फैला लेंगे। अब हम डालेंगे इसमें अपनी स्टफिंग को भी अच्छे से फैला लेंगे। अब ऊपर से डालेंगे हम थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ डालने के बाद हम कर देंगे इसको फोल्ड। अब लेंगे पैन, उसमें डालेंगे बटर, ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स। अब रोटी को दोनों साइड से अच्छी क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। तो ये बनके तैयार है हमारी शाम के नाश्ते की रोटी पिज़्ज़ा। आप भी ज़रूर ट्राई करें और अपनी चाय के साथ करें एंजॉय।